नमस्कार दोस्तों, मैं जुम्मन मैकेनिक। आज हम बताएंगे बाइक में मॉक्स हारन कैसे फिटिंग करें। हमारे पास मॉडिफिकेशन वाला हारन है और हमारे पास एक रिले है। ये जो हमारी खूंटी है, इसमें हम लगाएंगे बैटरी का प्लस पॉइंट और इसमें लगाएंगे हारन का प्लस पॉइंट, जो जिसमें ये दोनों हारन फिटिंग होंगे। बाकी इस दिनों में जो हमारा आता है बाइक के स्विच से आता है जो हारन, उसका हम दोनों क्लिप दोनों इस बाजू दोनों तरफ लगाएंगे। अब हम लगाते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं।